बहू कभी साड़ी पहन लिया करो, इतना टी शर्ट लोअर तो आदमी भी नहीं पहनते हैं जितना तुम पहनती हो। शादी तब करनी चाहिए जब लड़की पे खाना बनाना आता हो। झाड़ू तो तुम पर साफ लगी नहीं, दुनिया भर का कूड़ा पड़ा है और चली अब पोछा लगाने। बहू तेरे बाल ही तो अच्छे हैं, इन्हें बांध के रखा कर नहीं तो नजर लग जाएगी। बहू कैसे बर्तन धो रही हो, बड़ी आवाज आ रही है बर्तनों की। मम्मी जी अब थोड़ी बहुत तो आवाज आएगी ना बर्तन धुलने में। बहू जवान चढ़ाने में बहुत तेताल है, हर बात का तेरे पास उल्टा जवाब है।